इस गल नूं लगभग दो हफ्ते लग गए पंजाब दीआं सियासी पार्टियां नूं समझदिआं और उन्होंने बीते कल जिहड़ा इस दे उत्ते एक मीटिंग कीती जिहदे च बीजेपी शामिल नहीं हुई, बाकी सारियां ही तरह जिहड़ियां ने पोलीटिकल पार्टीज़ उह शामिल हुई हैं और उहदे च उन्होंने कहा कि भी इह सिद्धा हमला है, अद्धा पंजाब जिहड़ा है वह BSF नूं देना, मतलब यह है भी सेंटर ने सीधा अपना कंट्रोल कर लिया। उन्होंने कहा भी असी बहुत जल्दी अगले कुछ दिनों च पंजाब असैम्बली का सैशन सद के इनू कंडैम करांगे और इस दे लई असी सुप्रीम कोर्ट च भी जावांगे। 10-15 दिन दे विच विच पंजाब असैम्बली का सैशन सदन की गल की गई है। इस दे उत्ते चरणजीत चन्नी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि यह जिहड़ा BSF का 50 किलोमीटर तक दायरा वधाउणा, ये पंजाब ते पंजाबियों का मसला है ते ये साडे हक्कां ते रेड मारना, जिथे मर्जी बिना किसी अदालत का ऑर्डर लिया, बिना किसी मजिस्ट्रेट के वरंट दे, बिना पंजाब पुलिस नूं इनफॉर्म कीते BSF जिथे मर्जी जिहड़े मर्जी घर च वड़ जाए, जिथे मर्जी हैंड ग्रनेड सुट देन, जिन्हों मर्जी ड्रग्स का अड्डा कह देन, जिन्हों मर्जी हथियारों का अड्डा कह देन, जिन्हों मर्जी जिहड़ा वह पाकिस्तान का जिहड़ा एजेंट बना के कर लैन। इस गल नूं जिहड़ा बड़ा फर्मली कहा ममता बनर्जी ने, एक्सटेंशन ऑफ BSF जुरिसडिक्शन अटैम्प्ट टू इंटरफियर विद फैडरल स्ट्रक्चर, ममता द बनर्जी सैड स्टेट हैज़ नो प्रॉब्लम्स इन बॉर्डर एरिया, कि पिछले 4.5 साल च DIG तो लैके थले तक सब जिहड़ियां पोस्टां ने अरूसा आलम डिसाइड करदी सी उहनूं ही गिफ्ट दित्ती जांदी सी। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕਰੋੜਾਂ ਅਰਬਾਂ ਹੀਰੇ ਜਵਾਹਰਾਤ ਲੈ ਕੇ ਜਹਾਜ਼ ਭਰ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਅਮਰਿੰਦਰ ਨੂੰ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਜਾ ਮਗਰ ਉਹਦੇ ਹੁਣ UK ਜਾ, ਇਹ ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਦੀ। ਵਿਊਅਰਸ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਇਨ ਆਵਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸੋ ਵਿਊਅਰਸ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਾਰਟੀ ਕਬਜ਼ੇ ਵਾਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ BJP ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਧਾ ਪੰਜਾਬ BSF ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਕੇ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕਾਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਛਾਪਾ ਮਾਰਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ, ਦੇਖਣ ਸੁਣ ਲਈ ਲਿਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਦੇਖੋ, ਕਈ ਵਾਰ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਮਝ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਆਰਡਰ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਰੂਪ 'ਚ ਆਇਆ ਕਿ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ BSF ਦਾ ਦੀ ਜੁਰਿਸਡਿਕਸ਼ਨ 15 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਸੀ ਉਹਨੂੰ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਹੀ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਅੱਧਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿਦਆਊਟ ਫਾਇਰਿੰਗ ਏ ਬੁਲੇਟ, ਬਿਨਾਂ ਗੋਲੀ ਚਲਾਇਆ ਸਿੱਧਾ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੰਕਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇੱਕ ਦੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਚੰਗੇ ਜਰਨਲਿਸਟਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਲਿਖੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲਗਭਗ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਲੱਗ ਗਏ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਦਿਆਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੀਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ BJP ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਧਿਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਉਹ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਈਆਂ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਸਿੱਧਾ ਹਮਲਾ, ਅੱਧਾ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ BSF ਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਆਪਣਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਅਗਲੇ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਕੰਡੈਮ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ 'ਚ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ। 10-15 ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਰਨਜੀਤ ਚੰਨੀ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ BSF ਦਾ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਦਾਇਰਾ ਵਧਾਉਣਾ, ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਹੱਕਾਂ 'ਤੇ ਰੇਡ ਮਾਰਨਾ। ਰੇਡ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਦੇ ਹੈਵ ਆਲਰੇਡੀ ਟੇਕਨ ਓਵਰ ਹਾਫ ਦਾ ਪੰਜਾਬ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਏਰੀਆ ਜਿਹਦੇ 'ਚ 6 ਦੇ 6 ਸਰਹੱਦੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰਨ ਤਾਰਨ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ, ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ, ਪਠਾਨਕੋਟ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। ਔਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਹੱਦ 550 ਦੇ ਕਰੀਬ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਬਾਰਡਰ ਹੈ ਦੇਖੋ, ਤਾਂ 25,000 ਸਕੁਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਧਰ ਵੀ ਮਾਲਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੋਗੇ ਤੱਕ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਆ ਜਾ। ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ
बिना किसी अदालत का ऑर्डर लिया है, बिना किसी मजिस्ट्रेट के वरंट के, बिना पंजाब पुलिस को इनफॉर्म किए BSF जिथे मर्जी जेड़े मर्जी घर च वड़ जाए, जिथे मर्जी हैंड ग्रनेड सुट देन, जिन्हों मर्जी ड्रग्स का अड्डा कह देन, जिन्हों मर्जी हथियारों का अड्डा कह देन, जिन्हों मर्जी जिहड़ा वो पाकिस्तान का जिहड़ा वो एजेंट बना के कर लैन। सो सीधे तौर दे उत्ते और कोई उन्होंने पार्लीमेंट कोई कानून 1960s का BSF का है उन्होंने अमेंड किया और उन्होंने लागू कर दिता है। हूँ इस सारे दे चलदे आ और बंगाल च भी और बंगाल के भी चीफ मिनिस्टर ने इस गल नूं जिहड़ा बड़ा फर्मली कहा ममता बनर्जी ने एक्सटेंशन ऑफ BSF जुरिस्टिक्शन अटैम्प्ट टू इंटरफियर विद फैडरल स्ट्रक्चर ममता द बनर्जी सैड स्टेट हैज़ नो प्रॉब्लम्स इन बॉर्डर एरियाज़। उन्हें कहा जी साडा बॉर्डर वैसट बंगाल का बंगलादेश नाल लगता है, नेपाल नाल लगता है, तो भूटान नाल लगता है और साड़ी किसे नाल कोई प्रॉब्लम नहीं। ये जिहड़ा सीधे तौर दे उत्ते उन्होंने अबाउट द BSF मैटर वी हैव सेंट ए लैटर प्रोटेस्टिंग द मूव अर्लीयर दे हैड ज्यूरिस्डिक्शन ऑफ 15 किलोमीटर देयर वर इंसीडेंट्स ऑफ दिस बट नाउ इट इज़ 50 किलोमीटर। बंगाल नूं भी क्योंकि ममता बनर्जी ने चैलेंज किया BJP नूं डिफीट दिती, हारी है इन्हां दी पार्टी, उन्होंने कहा दिस इज़ एन अटैम्प्ट टू इंटरफियर इन टू फैडरल स्ट्रक्चर ऑफ द कंट्री और ये सारा जिहड़ा इस दे चलदे आ। पंजाब च तां इस तों भी वस्ट होण जा रहा, पंजाब दे उन्होंने जिस अंदाज दे विच जिथों तक ये सारा मसला ईवन अज ही एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट और रोण हाके अंदाज कह रहा सी कि पंजाब दा की बनेगा, किधर नूं जा रहा, भी इन्ने सारे भंबड़ भूसे च पै हुए ने, अद्धे एक कांग्रसी अरूसा आलम दे नाल जिवें उन्हां दा डिप्टी चीफ मिनिस्टर सुखजिंदर रंधावा उन्हें अमरिंदर नूं कहा कि भी तूं छड्ड जो भी कीता है, तूं चीकू फल ते पता नहीं केड़ा चीकू ते सीता फल उहदा प्रबंध करो, उहदे नाल जुड़िया जांदा है। वह नवजोत सिद्धू उहदी घरवाली उहदा नाम भी नवजोत है, उन्हें कहा कि भी इह तां नवजोत सिद्धूज़ वाइफ अटैक्स अमरिंदर एलेजेस नॉट ए सिंगल पोस्टिंग टुक प्लेस इन पंजाब विदाउट मनी गिफ्ट्स टू अरूसा आलम। के पिछले 4.5 साल च DIG तो लैके थले तक सब जिहड़ियां पोस्टां ने अरूसा आलम डिसाइड करदी सी उहनूं ही गिफ्ट दित्ती जांदी सी। वह कहिंदे उह करोड़ां अरबां हीरे जवाहरात लैके जहाज भर के चली गई, अमरिंदर नूं कहिंदा तू जा मगर उहदे हुण UK जा, इह उहदी वाइफ कह रही है नवजोत सिद्धू दी, और इह उहनूं हुण अमरिंदर चारे पासे घिरिया होया। उहने जिन्नियां फोटोआं अरूसा आलम दियां इक सोनिया गांधी दे नाल, कोई शत्रुघ्न सिन्हा दे नाल, कोई जिन्नियां उह सारिआं नाल, हुण एज ए चीफ मिनिस्टर माई फ्रेंड कह के उहनां नूं बुलाउंदा सी उह फोटो वो सारिया ये को जरा उन्हें सारिया करते। उन्हें कहा जी क्योंकि ये कहा गया कि भाई अरूसा आलम तो डबल एजेंट है, वह तो जनरल राणी तो वो ना जो मैं जाना नहीं चाहता उस डिटेल कि भाई की पिछोकड़ है, पर ये कोई शक नहीं है कि भाई इस लैवल से आलमोस्ट 2003 च साफ्ता जोड़ा इन्हों का साउथ एशियन कोई मीडिया वाले दी प्रेजिडेंट के की सी उस कॉन्टैक्स आई पहली बार 2002 च ये चीफ मिनिस्टर बनया अमरिंदर, वो दिन जाए तो अज दिन आए वो बेचारी दी अमरिंदर दी घरवाली पुनीत कौर वो भी भावें पब्लिकली नहीं कहती वो रहिंदी दिल्ली अपने फ्लैट च है और ये सारा टब्बर उहदा फिर अरूसा दा दूजा इहदे च कोई शक नहीं। और मैं तो इत्थे LA जदों ये आया अमरिंदर जिस होटल च ठहरिया वो कुदरती उहनां दे अगों कुछ साडे जाणू भी सी वो नाल ही आई हुई सी अरूसा उहदा मुंडा आया होया सी नाल मिनिस्टर भी, वो कहिंदा सवेरे बड़ा सारा पतीला उहदा मीज दा धर दिंदे ने पैग बना के दे जांदे और कहिंदे भी जिन्ने काम जिन्ने उह नाल भी ने मैडम और उहदा मुंडा जिहड़ा उह नोट गिण रहा बैठा अरूसा दा जिहड़ा जिहड़ा भी उहदे असली मुंडा पहले च होवेगा है। हुण उस सारे नूं जिहड़ा हुण अद्धा पंजाब इस पासे एक तो चार्जिज ने, दूजा इस किस्म का जिहड़ा स्टफ हुंदा है वह बहुतियां नूं जिहड़े लोग कह रहे बहुत माड़ा बहुत माड़ा वह भी उहदे चों स्वाद लै रहे हुंदे। सो मतलब जे तुसीं डाइवर्ट करना है, जे असीं इह कहे कि भाई UAE इनवॉल्व है, जिहड़ा सीज़फायर इंडिया पाकिस्तान का होया वह भी इंफ्रास्ट्रक्चर जम्मू कश्मीर दे विच बनाने लई UAE नाल बिलियनज ऑफ डॉलर की डील हुई है, तो तुहानूं मैचां ते लाया होया कि भाई खेल लो मैच T20 कर लो, तुसी जित गए तुसी हार गए, पंजाब च अरूसा आलम दे मगर अद्धे लगे हुए ने
उन्होंने विच करके अद्धा जिहड़ा पंजाब है उहदे ते कब्जा कर लिया और इस सारे दे चलदे आ किसान अंदोलन का की फेट है। हुण अमरिंदर का कैंप कह रहा है कि भाई ये जिहड़ा पार्लेज ऑन विद फॉर्म लीडर्स हैडवे सून कैप्टन अमरिंदर कैंप, वो कह रहे हैं जी साड़ी गलबात किसान लीडरां नाल चल रही है कि अमरिंदर का खेमा क्या बहुत जल्दी समझौता हो जाना है। वो जिहड़े किसान लीडर ने हुण 34 उन्होंने भी वण वण की लकड़ इकट्ठी की हुई है, वो एक दूजे के मूँह वाल देखते हैं, कहते तेरे नाल गलबात हो रही है, कहते नहीं, कहते तेरे नाल हो रही, कहते मेरे नाल भी नहीं है। उन्हां चों भी उन्होंने बयान देना पिया, पर हो किते ना किते रहा होना यह है कि उत्थों भी खरबूजे दियां की खखड़ियां कहिंदे ने, हाँ वो हाल कर देना उन्होंने, खखड़ी खखड़ी कर देना। तो उधर इन्होंने जिहड़ा लखीमपुर खीरी नूं लैके हुण किसानां ने कॉल दित्ती है जी ट्यूजडे जिहड़ा वो बंद करो, वो उधर लाए हुए ने, अद्धे एक निहंग सिंघां ने अपनी सद्दी हुई है मीटिंग जी, दसो असी बैठीए कि जाइए। सो ये सारा जिहड़ा इहनूं कहिंदे ने कन्फ्यूजन, और एक दूजे दे नाल जे हुण चरणजीत चन्नी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, मीटिंग कर रहा है, नाल नवजोत सिद्धू भी बैठा है, ऐ बैठा है जिवें पैरां थले किल रखी हुंदी है किसी ने, फिर वो रहा नहीं गया, वो तो माइक खुद फड़ के लग गया जिवें उहदे कपिल शर्मे दे शो ते बैठा होए उवें दा काम। सो मतलब ये है कि ये सारा ही जदों तुसीं देखदे हो कि अंदर की चल रहा है, बाहर की चल रहा है, दुश्मन की कर रहा है, तो तुसीं कित्थे क फसे हुए हो, उही देख के जिहड़े मैं एक बहुत संजीदा सज्जण ने जिन्हां नूं कदे मैं उदास गल करदिआं नहीं देखिआ, वो कहिंदे ने जी अजे जदों तक असैंबली चोणां आउणीआं उदों तक इन्हां ने पंजाब दा पता नहीं की बना देणा है। और उन्होंने ये गल कही कि जो हाल जम्मू कश्मीर दा उन्होंने उत्थे तां कॉन्स्टिट्यूशनली उन्होंने उन्हूं एब्रोगेट करके उत्थे कंट्रोल लिया, उन्होंने कहा इत्थे तां बिना गोली एक भी चलाया अद्धा पंजाब सीधा ले लिया उन्होंने फौज ने, और बाकी रेंदे नूं भी हुण 50 दा कहिंदे 100 किलोमीटर कर दिओ बाकी भी 50 आ जाएगा कहो जी, ये सारे का सारे ही जिहड़ा ये बॉर्डर एरिया है और इत्थे हुण फौज अपरेट करेगी ते तुहाडे तां पल्ले ही कुछ नहीं है। सो जिहड़े हालात ने वह बहुत बदतर ने उत्थे। जी राज साहब थोड़ा बहुत बहुत शुक्रिया। सो अथले ने ब्रेक, व्यूअर्स तुसीं कितें नहीं जाना, मिलते हैं आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक।